ये आपकी भैंस है भाई साहब? क्या रेट मांग रहे हैं इसका? 95,000। 95,000। कै लीटर दूध है? 12 लीटर। अच्छा, इसके नीचे क्या पड़ा है? बढ़िया। अच्छा, ये कौन सी जगह है? रोई बाजार है। अच्छा, ये कौला है? बढ़िया धोला है। आप लोग देख ही पा रहे हैं, आप लोग काफी अच्छी भैंस है। कंफर्म लेने देने वाला रहेगा, क्या रेट दे दोगे? कुछ कम बेसी हो जाएगा? अच्छा, देख ही पा रहे हैं आप लोग, काफी अच्छी अडल क्वालिटी भी दिखाएंगे आप लोग। ये देखिए